Hello students, hope you all are good at home and following the guidelines issued by the government. Today we are going to start a new chapter of class 8th NCERT, that is microorganisms. Can you all see all the organisms present around you all? The answer to this is no, we cannot see all the organisms present around us because few organisms present around us cannot be seen with the naked eyes. These organisms can be seen only under microscope and these organisms are called microorganisms. Microorganisms are extremely small organisms which can be seen only under a microscope. माइक्रोऑर्गेनिज़म्स एक्स्ट्रा स्मॉल ऑर्गेनिज़म्स होते हैं जिनको हम अपनी नेकेड आइज से नहीं देख सकते हैं. जितने भी माइक्रोऑर्गेनिज़म्स होते हैं ये हमारे लिए हार्मफुल भी होते हैं और इनमें से कुछ माइक्रोऑर्गेनिज़म हमारे लिए यूज़फुल भी होते हैं. लाइक फ्यू माइक्रोऑर्गेनिज़म्स आर यूज मेकिंग एंटीबायोटिक्स फॉर मेकिंग मिल्क टू कर्ड एक्सेट्रा and few microorganisms are harmful to us which cause various types of disease. Microorganisms are further classified into five major groups, that is bacteria, viruses, fungi, protozoa and algae. We will study all these types of microorganisms in detail. Let us see what are bacteria. बैक्टीरिया आर सिंगल सेल्ड, मतलब ये सिर्फ एक सिंगल सेल से बने होते हैं जिनको हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज़म्स भी बोलते हैं. दे आर मोस्टली फाउंड इन कॉलोनीज़, मतलब ये ग्रुप्स में रहते हैं, अकेले नहीं रहते हैं. जहाँ पे भी आप बैक्टीरिया फाउंड करोगे, आपको बैक्टीरिया जहाँ कहीं भी मिलेगा वो हमेशा ग्रुप में प्रेजेंट होगा. बैक्टीरिया कैन बी ऑफ डिफरेंट शेप लाइक कोकाई, बेसिलाई, स्पायरला एक्सेट्रा. The most common bacteria which you all must have read is rhizobium bacteria and lactobacillus. Rhizobium bacteria is used for fixing nitrogen in the soil and lactobacillus is used for converting milk to curd. Few of the human diseases like cholera, typhoid, tuberculosis are also caused by bacteria. Bacteria are almost found everywhere, like in air, soil, water, even inside our bodies. Let us discuss what are viruses. Viruses are the smallest microorganisms which can develop only inside the cells of the host organism. मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स के क्लास में भी जो सबसे छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज़म होता है वो क्या कहलाता है? वायरस कहलाता है. वायरस की एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है कि ये सिर्फ होस्ट के अंदर डेवलप कर सकता है. मतलब जब तक इसको एक प्रॉपर बॉडी नहीं मिलेगी जहाँ पे ये अपने आप को डेवलप करा सके तब तक इसका ग्रोथ और डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं होगा. और वो होस्ट ऑर्गेनिज़म कोई एनिमल भी हो सकता है, प्लांट भी हो सकता है या कोई दूसरा माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स भी हो सकते हैं. जितने भी वायरसेस होते हैं ना तो ये लिविंग कैटेगरी में आते हैं ना तो ये नॉन लिविंग कैटेगरी में आते हैं. ये लिविंग और नॉन लिविंग के बॉर्डर पे लाई करते हैं. वायरसेस कैन रिप्रोड्यूस एंड मल्टीप्लाई ओनली इनसाइड द सेल्स ऑफ अदर ऑर्गेनिज्म. जितने भी वायरसेस होते हैं ये अपनी ग्रोथ को तभी बढ़ा सकते हैं जब इनको एक प्रॉपर होस्ट मिल जाएगा. फ्यू ऑफ द डिजीजेस कॉज्ड बाय वायरस इज मीजल्स, पोलियो, चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स एंड मोस्ट कॉमन इन दीज डेज इज COVID-19. थर्ड टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज प्रोटोजोआ. Protozoa are group of single-celled microorganisms which are classified as animals. Protozoa bhi unicellular microorganisms hote hain jinko hum animals ki category mein categorize karte hain. Kyun? Kyunki ye heterotrophic in nature hote hain. They cannot synthesize their own food. They are dependent on other animals, plants, other microorganisms for obtaining their food. They are mostly aquatic, that is they are found in ponds, lakes, dirty water drains, etc. Examples of common protozoas are amoeba, paramecium, plasmodium. Plasmodium protozoa is responsible for causing malaria disease. Next type of microorganism is algae. Algae is a large group of simple plant-like organism. Algae बिलोंग तो करती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्लास में लेकिन देखने में बिल्कुल कैसी दिखाई पड़ती है? प्लांट जैसी दिखाई पड़ती है. दे आर मोस्टली ग्रीन इन कलर बिकॉज दे कंटेन क्लोरोफिल एंड ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल दे कैन फोटोसिंथेसाइज जस्ट लाइक प्लांट्स.
सम ऑफ द एल्गी आर यूनिसेलर बट मोस्ट ऑफ द एल्गीज आर मल्टीसेलर, मतलब कुछ एल्गी आपकी सिंगल सेल से भी बनी होती हैं और कुछ एल्गी आपकी क्लस्टर ऑफ सेल्स या ग्रुप ऑफ सेल्स से भी बनी होती हैं। ये देखने में तो प्लांट जैसी होती हैं लेकिन इनके पास कोई प्रॉपर रूट स्टेम या लीव्स प्रेजेंट नहीं होती हैं। एल्गीज कैन बी कॉलोनियल और फिलामेंटस, मतलब एल्गी आपको कॉलोनी में ग्रुप में भी मिल सकती है या फिलामेंट के फॉर्म में। इन क्लास सेवेंथ वी हैव स्टडीड अबाउट एन एल्गी स्पायरोगायरा विच वॉज द एग्जाम्पल ऑफ फिलामेंटस एल्गी। द मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल ऑफ एल्गीज आर वॉल्वॉक्स स्पायरोगायरा। वॉल्वॉक्स हेल्प्स इन द नाइट्रोजन फिक्सेशन। And the last type of microorganism is fungi. Fungi are a large group of microorganisms which do not have chlorophyll and do not photosynthesize. Fungi जितने भी होते हैं ये देखने में तो plants जैसे होते हैं लेकिन इनके पास chlorophyll present नहीं होता है और chlorophyll present नहीं होने की वजह से ये photosynthesis का process नहीं कर सकते हैं। Fungi can be saprophytic as well as parasitic, मतलब ये dead decaying organisms पे भी depend करते हैं और किसी दूसरे होस्ट पे भी डिपेंड करते हैं। ऑल फंजाई आर मेड अप ऑफ फाइन थ्रेड्स कॉल्ड हाइफी। दे नीड मॉइस्ट एंड वार्म कंडीशंस टू ग्रो एंड आर सैप्रोफाइट्स। जितने भी फंजाई होते हैं इनमें जो ये इनकी थ्रेड लाइक स्ट्रैंड होता है नीचे, इसको हम क्या बोलते हैं, हाइफी बोलते हैं। फंजाई ज़्यादातर मॉइस्ट और वार्म कंडीशंस में ग्रो कर रहे हैं। अब समर के सीजन्स में मोस्टली जगह पे हम फंजाइस को देख सकते हैं लाइक मशरूम्स, मोल्ड्स और अपने घर में मोस्ट कॉमन ब्रेड के ऊपर आए दिन हमको फंजाई देखने को मिल जाएगी। फंजाई कॉज वेरियस टाइप्स ऑफ ह्यूमन डिजीजेज लाइक रिंग वॉर्म, एथलीट्स फूट एक्सेट्रा। द फंजाई विच आर वेरी स्मॉल इन साइज कैन बी सीन ओनली अंडर द माइक्रोस्कोप। Let us see what are the uses of microorganisms. Microorganisms are beneficial to us. Like microorganisms are utilized in making curd, in making bread and cake. The bacteria Lactobacillus helps in the conversion of milk into कर्ड। लैक्टोबैसिलस क्या करता है, जो मिल्क में आपकी लैक्टोज शुगर प्रेजेंट होती है उस लैक्टोज शुगर को वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है और वही लैक्टिक एसिड कोगुलेट करके क्या बन जाती है, आपकी कर्ड बन जाती है। कर्ड इज इवन एडेड इन इडलीज एंड भटूराज टू मेक देम सॉफ्ट एंड स्पंजी। Microorganisms are also used for the production of alcohol, wine and acetic vinegar. लार्ज क्लस्ट कंटेनर्स में हम क्या करते हैं, जितने भी हमारे डेड डिकेइंग फ्रूट्स होते हैं उनको हम एक साथ इकट्ठा करते हैं, उनमें ईस्ट डालते हैं ताकि उनमें फर्मेंटेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो सके और जैसे ही चीज़ें फर्मेंट होने लगती हैं उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रोडक्शन स्टार्ट होता है और यही फर्मेंटेशन क्या लीड करता है, प्रोडक्शन ऑफ एल्कोहल और वाइन में लीड करता है। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर ऑल्सो यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ मेडिसिन विच आर कॉल्ड एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स वो मेडिसिन होती हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को कंट्रोल करती हैं। द फर्स्ट एंटीबायोटिक वॉज पेनिसिलिन विच वॉज मेड फ्रॉम द फंजाई और मोल्ड पेनिसिलियम नोटैटम। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर ऑल्सो यूज्ड इन एग्रीकल्चर टू इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल। मोस्ट कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज राइजोबियम बैक्टीरिया विच हेल्प्स इन द नाइट्रोजन फिक्सेशन। फ्यू ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऑल्सो हेल्प्स इन क्लीनिंग द एनवायरमेंट। दे डिकम्पोज एंड डिके द डेड डिकेइंग मैटर टू क्लीन देम फ्रॉम द एनवायरमेंट। Penicillin, the first antibiotic, was discovered by Alexander Fleming in 1929. This antibiotic was discovered by chance and extracted from the tiny fungus called Penicillium notatum. हुआ क्या था, 1929 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया को कल्चर करा रहे थे, मतलब कल्टिवेट करा रहे थे, ग्रो करा रहे थे। सडनली उन्होंने देखा क्या कि जिस पोरस प्लेट पे या जिस प्लेट पे इन्होंने डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया को ग्रो किया था उसमें ग्रीन कलर के फंगस की ग्रोथ होने लगी और वो ग्रीन कलर के फंगस की वजह से जो डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया था ये अपने आप किल होने लगा, मतलब जो डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया की ग्रोथ रेट थी वो धीरे धीरे करके क्या हुई, डिक्रीज हो गई। और
इसी फंगस ने उस प्लेट में प्रेजेंट बाकी और बैक्टीरियाज को भी किल कर दिया। और जब इन्होंने उस एक्सट्रैक्ट को, ग्रीन कलर के मोल्ड को, पेनिसिलियम नोटैटम को बाहर निकाला, उसकी स्टडी की, तो ये पता चला कि ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन प्रोड्यूस हो गई है फंगस से, विच कैन बी यूज टू कंट्रोल बैक्टीरियल एंड फंगल इन्फेक्शंस। एंटीबायोटिक्स आर यूज टू ट्रीट मेनी डिजीज इन ह्यूमंस एज वेल एज इन प्लांट्स एंड एनिमल्स। We will discuss in short what are communicable diseases and what are non-communicable diseases. The diseases which can be transferred from an infected person to a healthy person, मतलब वो diseases जो एक इंसान से दूसरे इंसान में पहुंच जाए, और जिस इंसान से जाएगी वो इंसान कैसा होगा, वो इंसान आपका infected होगा, और जिस human being में जाएगी वो इंसान आपका कैसा होगा, healthy human being होगा। Communicable diseases are basically spread by microorganisms. They can be either bacteria, viruses, fungi, etc. Examples of communicable diseases are cholera, influenza, AIDS, malaria, COVID-19, etc. Non-communicable diseases cannot be transferred from one person to another person because these diseases are caused by deficiency of any nutrient, deficiency of any hormone, or due to the formation of tumors. Tumors are the uncontrolled growth of cells. Common examples of non-communicable diseases are diabetes, goitre, cancer, etc. Malaria is a serious infectious disease that is caused by a parasite Plasmodium that infects the RBC's cells. जो malaria की causing microorganism होता है वो होता है आपका Plasmodium vivax, और ये female Anopheles mosquito में present होता है। When a female Anopheles mosquito bites a person suffering from malaria disease, it sucks the blood of that person which contains the malarial parasite. क्या करती है female Anopheles? जब blood को suck करती है, female Anopheles के अंदर ही क्या present होता है? आपका Plasmodium present होता है जो malaria को cause करने के लिए responsible है. Suppose किसी person को malaria है और female Anopheles वहाँ गई, उसका blood suck करके लेके आई, तो जब female Anopheles ने infected person का blood suck किया तो female Anopheles की body में क्या पहुँच गया? Plasmodium पहुँच गया. अब यही female Anopheles जब किसी healthy person पे जाएगी blood को suck करने के लिए, तो अपनी needle के through, जो उसकी needle होती है जिससे वो blood suck करती है, healthy person के body में क्या release कर देती है? वो मलेरियल पैरासाइट प्लास्मोडियम रिलीज कर देती है, जिसकी वजह से हेल्दी पर्सन की बॉडी के ब्लड में भी क्या पहुंच गया? वो पैरासाइट पहुंच गया। और ये मलेरियल पैरासाइट ब्लड में पहुंचने की वजह से हेल्दी पर्सन को भी मलेरियल डिजीज कॉज हो सकती है। टू प्रिवेंट द स्प्रेडिंग ऑफ डिजीजेज लाइक मलेरिया, वी कैन टेक सम स्टेप्स, लाइक वी कैन क्लोज द विंडोज एंड डोर्स ऑफ द हाउस, we should spray insecticides in our house, oil should be sprayed on the surface of dirty water so that the larva of mosquitoes cannot breed. Here is the list of some common human diseases which is caused by microorganisms. Tuberculosis is caused by bacteria and its most mode of transmission is air. The person having tuberculosis should be kept in complete isolation. मतलब उस person को आप किसी के contact में नहीं आने दो, क्यों? क्योंकि ये communicable disease होती है. Cholera is caused by bacteria, but its mode of transmission is water and food. तो जिन अगर हमको कॉलेरा को प्रिवेंट करना है तो हमें क्या करनी होगी? पर्सनल हाइजीन मेंटेन करनी होगी, गुड सैनिटरी हैबिट्स को भी मेंटेन करना पड़ेगा. हेपेटाइटिस ए इज कॉज्ड बाय वायरस एंड मोड ऑफ ट्रांसमिशन इज वाटर, सो अ वैक्सीन इज प्रोवाइडेड फॉर हेपेटाइटिस ए. पोलियो, इट इज कॉज्ड बाय वायरस एंड मोड ऑफ ट्रांसमिशन इज एयर एंड वाटर, वैक्सीन्स आर गिवन एट सुटेबल एजेस टू कंट्रोल पोलियो. मलेरिया कॉज्ड बाय प्रोटोजोआ and the mode of transmission is mosquito. So to prevent malaria disease, we should use mosquito net, spray insecticides and control the breeding of mosquitoes by not allowing water to collect in the surrounding. Now let us discuss what is food poisoning. Food poisoning is an
Acute illness, usually of sudden onset, brought by about eating contaminated or poisonous food. मतलब ये short period of disease होती है, short term की disease होती है, जो contaminated food खाने से cause होती है. Contaminated food मतलब जिस food के ऊपर bacteria, viruses, fungus की growth हो चुकी हो, जो हमारे stomach में जाने के बाद abnormalities cause कर सकते हो. द सिम्टम्स नॉर्मली इंक्लूड एब्डोमिनल पेन, डायरिया, फीवर, नोजिया, वॉमिटिंग एंड फीवर. अगर हमको फूड पॉइजनिंग हो गई है तो हमें ये कैसे पता चलेगा? या तो हमको एब्डोमिनल पेन मतलब स्टमक पेन स्टार्ट हो जाएगा, डायरिया मतलब वाटरी स्टूल्स पास होने लगेंगे, फीवर हो सकता है, वॉमिटिंग फील हो सकती है. इट मे बी कॉज्ड बाय बैक्टीरिया और अदर टॉक्सिन्स, केमिकल्स इंक्लूडिंग मेटल्स, वायरसेस, माइकोटॉक्सिन्स एक्सेट्रा. फूड पॉइजनिंग बैक्टीरिया, वायरस किसी भी वजह से कॉज हो सकती है, या कोई ऐसी आपने फिश इनटेक कर ली या कोई ऐसा फ्लैश खा लिया जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा अमाउंट में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट थे. टू प्रिवेंट फूड पॉइजनिंग वी मस्ट वॉश आवर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर प्रिपेयरिंग द फूड. वी शुड कुक मीट, फिश एंड एग्स थोरली. मतलब प्रॉपरली रॉ फूड जो है हमारा उसको प्रॉपर कुक करना चाहिए ताकि जितने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उस पर ग्रो किए हैं वो मर सकें. वॉश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वेल बिफोर ईटिंग. मतलब जितने भी वेजिटेबल्स आप यूज़ करोगे, जितने भी फ्रूट्स आप इनटेक करोगे, सबको प्रॉपर वॉश करने के बाद ही उसको खाना है. द फूड मटीरियल्स लाइक मिल्क, फ्रूट, वेजिटेबल्स, मीट, फिश एक्सेट्रा गेट स्पॉइल्ड ईजली. दिस इज बिकॉज दे कंटेन अ लॉट ऑफ वाटर ड्यू टू विच द फूड स्पॉइलिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैन ग्रो इन देम ईजली. जितने भी आपके फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होती हैं, कुक्ड फूड होते हैं, इनमें वाटर का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है. वाटर का कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से इनमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ईजली ग्रो कर सकते हैं. तो अगर हमको ये चाहिए कि हमारा फूड स्पॉइल ना हो, जल्दी कंटामिनेट ना हो, तो फूड को प्रॉपर प्रिजर्वेटिव मेथड्स के साथ प्रिजर्व करके हम उसको लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं. द प्रोसेस इन विच द फूड मटेरियल्स आर गिवन अ सुटेबल फिजिकल और केमिकल ट्रीटमेंट टू प्रिवेंट देयर स्पॉइलेज इज कॉल्ड फूड प्रिजर्वेशन. वो प्रोसेस जिस प्रोसेस में हम फूड को प्रॉपरली पैक कर रहे हो किसी फिजिकल या केमिकल मेथड की वजह से, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? फूड प्रिजर्वेशन कहते हैं. फूड प्रिजर्वेशन कैन बी डन बाई सन ड्राइंग, हीटिंग, कूलिंग, डीप फ्रीजिंग, एडिशन ऑफ कॉमन सॉल्ट, एडिशन ऑफ शुगर, addition of mustard oil and vinegar, use of chemical preservations, pasteurization or packing food in airtight packets. जब कभी भी हम फूड को सन ड्राई कर रहे हैं, सन ड्राई कर रहे हैं मतलब उसको एक्सेस ऑफ हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, जो हमारी सन की रेज होती हैं इनमें ये कैपेबल होती हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल करने के लिए. तो सपोज जैसे हम घर में मम्मी लोग पिकल बनाती हैं, अचार बना के रखती हैं, तो जितने भी आपको इंग्रेडिएंट्स उसमें यूज़ करने हैं लाइक कॉलीफ्लावर, जिंजर, गार्लिक, मैंगो, इन सारी चीज़ों को हम पहले सन में ड्राई करते हैं ताकि उसमें जितना भी मॉइस्चर कंटेंट है वो रिमूव हो जाए, तो उसके ऊपर बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को हम स्टॉप कर सकें. फिर होता है प्रिजर्वेशन ऑफ फूड बाय हीटिंग. एक्सेस टेम्परेचर में कभी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं करता है. तो जब हम बहुत हाई टेम्परेचर पे मिल्क को बॉईल कर देंगे तो हम उसको स्पॉइलेज से बचा सकते हैं. क्यों? क्योंकि हाई टेम्परेचर पे बैक्टीरियाज क्या होते हैं? डेड हो जाते हैं. सेम वे फूड कैन बी प्रिजर्व्ड बाय कूलिंग ऑल्सो, बिकॉज एट वेरी लो टेम्परेचर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैन ऑल्सो नॉट ग्रो वेल. तो जैसे अगर रात में हमने डो नीड करके रखा है, मतलब आटा अगर गूंथ के फ्रिज में रखा है, या कोई भी कुक्ड फूड है, कोई भी कुक्ड वेजिटेबल है, इसको हम प्रॉपरली अगर फ्रिज में रख देते हैं ठंडी जगह पे, तो इससे क्या होता है? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ स्टॉप हो जाती है और हमारा फूड आसानी से प्रिजर्व हो सकता है. कॉमन सॉल्ट ऑल्सो हेल्प्स टू प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म ड्यू टू विच इट इज़ यूज टू प्रिजर्व अ नंबर ऑफ फूड मटीरियल्स. जितनी भी चटनी बनती हैं, जितने भी आपके पिकल्स बनते हैं, ठीक, इन सब में एक्सेस अमाउंट में सॉल्ट ऐड किया जाता है ताकि सॉल्ट प्रेजेंट होने की वजह से इनमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ना ग्रो कर सकें. शुगर
also helps in reducing the moisture content from the fruits, which inhibits the growth of microorganisms. जब आपके जैम्स बनाए जाते हैं, जेलीज बनाई जाती हैं, तो इनमें शुगर ऐड की जाती है, क्योंकि शुगर मॉइस्चर लेवल को बहुत लो कर देती है, और जब मॉइस्चर का लेवल बहुत लो हो जाता है तो क्या होता है, microorganisms ग्रो नहीं कर पाते हैं. मस्टर्ड ऑयल, विनेगर, मस्टर्ड ऑयल आपका सरसों का तेल, विनेगर आपका सिरका, दे आर ऑल्सो यूज फॉर प्रिजर्वेशन ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, बिकॉज दे ऑल्सो प्रिवेंट्स द ग्रोथ ऑफ फूड स्पॉइलिंग बैक्टीरिया, बिकॉज दीज बैक्टीरियाज कैनॉट सर्वाइव इन द एनवायरमेंट ऑफ मस्टर्ड ऑयल एंड विनेगर. Now, different types of chemicals are used. अगर आप chips का packet भी एक purchase करके market पे लाते हो, तो पीछे उस पर कई सारे preservatives के number पड़े होते हैं, जो preservation में use किए जाते हैं. Few chemical preservatives are sodium benzoate, citric acid, sodium metabisulfate, etc., which are used in jam, jellies, juices, squashes, etc. Next one is pasteurization technique. Pasteurization technique is mainly done for milk. A French scientist named Louis Pasteur has given an excellent method of pasteurization. Pasteurization technique में क्या करना होता है, मिल्क को हम सबसे पहले 70 डिग्री सेल्सियस पे बॉईल करते हैं. जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है तो बैक्टीरिया क्या हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं. फिर इसी मिल्क को बहुत क्विकली ठंडा कर दिया जाता है, ताकि टेम्परेचर बढ़ने से और टेम्परेचर कम होने के जो बीच का टाइम गैप है, अगर उसमें कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो किया है तो वो आसानी से डेड हो सके. और फिर इसी मिल्क को हम क्या करते हैं, कोल्ड स्टोरेज में या पैकेट्स में पैक करके इनको प्रिजर्व करके लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए रख सकते हैं. फूड इज ऑल्सो प्रिजर्व इन एयर टाइट पैकेट, सो दैट द ऑक्सीजन कैनॉट एंटर इन देम, और ऑक्सीजन जब एंटर नहीं करेगी तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी. Now the last topic of this chapter is nitrogen fixation and nitrogen cycle. What do you mean by nitrogen fixation? Nitrogen fixation means conversion of air nitrogen into the compounds of nitrogen by nitrogen fixing bacteria like rhizobium is known as nitrogen fixation. In our atmosphere, air is nearly 78% nitrogen. Air nitrogen is the ultimate source of nitrogenous nutrition for the living organism, but plants cannot use this nitrogen directly. So, the rhizobium bacteria present in the roots of leguminous plants help in fixing this nitrogen in the form of nitrogen compounds. Nitrogen can be fixed into soil by other means also, like electrical sparks and some blue-green algae living in the moist soil. Now let us see what is nitrogen cycle in nature. In previous class we have studied about carbon cycle, oxygen cycle, water cycle. Similarly, there runs a nitrogen cycle in the atmosphere. Nitrogen in the atmosphere is fixed into the soil by electrical discharge, blue-green algae and rhizobium bacteria. Plants take the nitrogen from the soil and use it for the synthesis of proteins. The plant body is eaten by the animals and nitrogen gets into the body of the animals. Now, the process of nitrification takes place. Nitrifications mean decaying and decomposition of dead plants and animals. This nitrification is further followed by denitrification, in which the release of nitrogen is done by the bacteria which are growing on decaying matter. When this cycle is completed, the nitrogen which was obtained from the atmosphere, it is again returned into the atmosphere. Thank you.